किस्से हैं, इससे हैं, बातें हैं। यह था महाराष्ट्र का चंद्रपुरी स्टेशन बल्लारसा के बाद दूसरा स्टेशन चंद्रपुरी आता है। बल्लारसा और आंध्रा का बॉर्डर माना जाता है बल्लारसा स्टेशन। लास्ट स्टेशन महाराष्ट्र बल्लारसा है, उसके बाद से तेलंगाना शुरू हो जाता है। पहले आंध्रा था, अब तेलंगाना हो गया। भूल जाती